अरे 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 देखो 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 बच्चों, यहाँ पर तो हल्क सो रहा है। अरे हल्क भाई उठ जाओ और हमारी ट्रक में सीधे बैठ जाओ। हमें दोस्तों की मदद करने के लिए चलना है। चलो चलते हैं। ओ नो, यहाँ पर तो एक मगरमच्छ है और वो हमारी ट्रक पर चढ़ गया है। और ट्रक के नीचे तो हमारे कैप्टन अमेरिका और स्पाइडरमैन आ गए हैं और ये कहीं पर घूमने जा रहे थे ट्रक में। चलो अरे हल्क भाई हमारे दोस्तों की मदद करो, वो ट्रक के नीचे आ गए हैं। चलो जल्दी खड़े हो जाओ और इस मगरमच्छ को थोड़ा मजा चखा दो, इसे फेंक दो। ओ नो, ये क्या हो गया? ये मगरमच्छ तो छोड़ ही नहीं रहा है ट्रक। वाह, वेरी गुड हल्क, वेरी गुड। बैठो हमारी ट्रक में। और स्पाइडरमैन, तुम ठीक तो हो ना? तुम्हें लगी तो नहीं है? हाँ, ये तो बोल रहा है मैं ठीक हूँ। चलो कैप्टन अमेरिका, तुम्हें भी लगा नहीं, तुम भी ठीक हो? चलो ये भी ठीक है। चलो बच्चों, चलो इसे यहाँ पर रख देते हैं। अरे हल्क भाई, तुम खड़े हो जाओ और हमारी ट्रक को सीधा कर दो और इस मगरमच्छ को इसके अंदर भर दो, ट्रक के अंदर। और इस ट्रक को आगे भेज देते हैं क्योंकि ये अगली बार किसी को परेशान ना करे। चलो इसे भेज देते हैं आगे। चलो चलो बच्चों, वीडियो को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो। चलो स्पाइडरमैन, हल्क भाई, कैप्टन अमेरिका, चलो आगे चलते हैं हमारे दोस्तों की मदद करने के लिए। ओ नो, यहाँ पर तो एक पिकनिक बस है बच्चों की, स्कूल बस के ऊपर टाइगर ने हमला कर दिया है। और एक हॉस्पिटल की एम्बुलेंस है, उस पर भी एक टाइगर चढ़ गया है। ओ नो, ये तो बहुत ही गंदे टाइगर लग रहे हैं। अरे हट जाओ टाइगर, हट जाओ। स्कूल की बस लेट हो रही है, बच्चे स्कूल से लेट हो रहे हैं। चलो अरे स्पाइडरमैन, तुम उठ जाओ और इनको थोड़ा मजा चखा दो। ये टाइगर बहुत ही गंदे टाइगर है। फेंक दो इसे। वाह, वेरी गुड। इसे भी फेंक दो, बहुत ही अच्छा। इसे मारो। वेरी गुड स्पाइडरमैन, तुम तो बहुत ही ताकतवर हो। चलो कैप्टन अमेरिका, तुम उठो और हमारी गाड़ी को सीधा कर दो। वाह, बहुत ही अच्छा। चलो तुम भी खड़े हो जाओ। और नो, एम्बुलेंस तो गायब हो गई हमारी। चलो इस बस को भेज देते हैं। चलो, वाह, वेरी गुड। चलो बच्चों, आगे चलते हैं हमारी दोस्तों की मदद करने के लिए। चलो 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 चलो। ओह नो, यहाँ पर तो एक गुड़िया खेल रही थी और यहाँ पर तो तीन तीन डायनासोरों ने हमला कर दिया है। ओह नो, ये तो बहुत ही गंदे डायनासोर लग रहे हैं बच्चों। चलो हल्क भाई, और तुम उठो और इन डायनासोर को थोड़ा मजा चखा दो। फेंक दो इन्हें। वाह, और इस वाले को भी, और इसे भी फेंक दो। ओह नो, गुड़िया तो गिर गई नीचे। ये बहुत ही गंदा लग रहा है ये मगरमच्छ तो। ये बहुत ही गंदा डायनासोर है। वाह, वेरी गुड। चलो तुम बैठ जाओ हमारी ट्रक में हल्क, और इस गुड़िया को इसके घर के ऊपर बिठा देते हैं, इसी को परेशान ना करे। चलो आगे चलते हैं। चलो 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 चलो। ओह नो, यहाँ पर तो एक स्पाइडरमैन है। ये किसके ऊपर गोली चला रहा है? ओह नो, यहाँ पर तो एक छोटा बेबी घर में छुप रहा है। चिपकलिया ने तो हमला कर दिया है, पूरे घर को घेर लिया है। ओह नो, ये स्पाइडरमैन तो इन्हें गोलियों से उड़ाने वाला है। ये देखो। ओह नो, ओह नो, ये तो बहुत ही गोले चला रहा है। और इसे भी मार दो स्पाइडरमैन। ओह नो, सबको मार दिया इसने तो। ओह, ये तो जा रहा है पीछे। चलो इस छोटे बेबी को हम बाहर निकाल देते हैं और यहाँ पर बिठा देते हैं, इसे कोई परेशान ना करे। चलो बच्चों, वीडियो को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और आगे चलते हैं हम। चलो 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 चलो। ओह नो, ये हमारा जैसे भी है और इसे किसने तोड़ दिया है? ओह नो, ये तो एक ब्लैक कलर का मगरमच्छ है। ये हमारी जेसीबी को तोड़ के लेके जा रहा है इस तालाब में। ओह नो, इसे तो बचाना पड़ेगा। अरे कैप्टन अमेरिका, तुम उठो, इसे थोड़ा मजा चखा दो, इस मगरमच्छ को मारो इसे। वाह, हमारी जेसीबी को साइड में कर दो और इसे पलट दो, फेंक दो इसे। वेरी गुड, बहुत ही अच्छा। चलो अब हमारी इस जेसीबी को हम जोड़ देते हैं यहाँ पर। चलो बच्चों, वेरी गुड, इसे भेज देते हैं। चलो नाइस बच्चों, लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, बाय बाय।